अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन। قال الله تعالى في كلامه المجيد فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون। ثم قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم صل عليه। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم صل عليه। اللہ تعالیٰ کی ذات اس محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ انہوں نے بہت پیارا سلسلہ شروع کیا ہے اور لوگوں کی تربیت کے لحاظ سے اور بچوں کی تربیت کے لحاظ سے بہت ہی اچھا اہتمام ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اس سلسلے کو تا قیامت صبح قیامت تک جاری و ساری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ ہر پھول کی ایک خوشبو ہوتی ہے، ہر پھول کا ایک رنگ ہوتا ہے، ایسی ہی جو بندہ گفتگو کرتا ہے اس سے بھی آپ یہی نسبت دے سکتے ہیں کہ کوئی گفتگو کرنے والا، کوئی بات کرنے والا آپ کے دل میں ایسی بات ڈال دیتا ہے جو آپ کی تقدیر کو بدل دیتا ہے، تو یہ سمجھ لیں کہ وہ لمحے بڑے پیارے ہوتے ہیں، بہت ہی اچھے لمحات ہوتے ہیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی ذات کا عرفان نصیب ہوتا ہے۔ تو جیسے ہر انسان ایک عمارت میں اپنا رنگ بھرنے کی کوشش کرتا ہے، ایسی گفتگو کرنے والا اپنے سامعین کو بھی اچھی اچھی باتیں بتا کر اس میں ایک رنگ بھرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو آج کی جو گفتگو ہے، چونکہ یہ تربیت کے لحاظ سے ہے، ذکر کے لحاظ سے ہے، تو سب سے پہلے انسان کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے آپ کو پہچانے۔ جب اسے اپنی پہچان نصیب ہوگی تو اللہ تعالیٰ کا اسے عرفان نصیب ہوگا۔ اگر آپ اپنے اس لفظ پہ غور کریں کہ لفظ انسان جو ہے، اس کا جو مادہ ہے جہاں سے یہ لفظ نکلا ہے، تو اس پہ اگر غور کریں تو یہ دو لفظوں کا مجموعہ ہے۔ کچھ نے کہا کہ یہ لفظ جو ہے نون سین ہا سے نکلا ہے اور اس کا مطلب ہے نصیحہ، نصیحہ منسیہ، اس کا مطلب ہے بھول چوک، کہ انسان سے بھول چوک ہو جاتی ہے۔ کچھ نے کہا کہ یہ لفظ جو ہے انس سے نکلا ہے جس کا معنی ہے محبت۔ تو اگر آپ اس دونوں لفظوں پہ غور کریں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ دونوں لفظ انسان کی زندگی میں، ہر انسان کی زندگی میں موجود نظر آتے ہیں، اور اس میں کسی مذہب کی کوئی تفریق نہیں، کسی مسلک کی کوئی تفریق نہیں، کسی جنس کی کوئی تفریق نہیں، کسی عمر کی کوئی تفریق نہیں، ہر انسان میں یہ دونوں چیزیں با اہتمام پائی جاتی ہیں کہ وہ بیک وقت اس میں بھول چوک بھی پائی جاتی ہے اور اس میں محبت کا جذبہ بھی پایا جاتا ہے۔ تو پھر آگے اگر اس سے پھر مزید آگے چلیں تو انسان کا جو نام ہے، ہر انسان کا جو نام ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے جو 99 نام ہیں ان میں سے کسی نام کا مظہر ہوتا ہے۔ اور یہ بات انسان کو تب پتہ چلتی ہے جب انسان کو علم الاعداد کا ادراک ہو، علم جفر کا ادراک ہو، علم الاعداد کا ادراک ہو، تو انسان کو یہ بات پتہ چلے گی کہ کوئی انسان اللہ تعالیٰ کے ذاتی اسماء جو ہیں، صفاتی اسماء اسماء ہے، ان کا مظہر ہوتا ہے۔ تو یہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے اس کا نکالنے کا کہ آپ اپنے نام کی عدد نکالیں گے اور ان نام کی عدد کو اللہ تعالیٰ کے جو نام کی عدد ہیں اور جو صفاتی نام کے، اس کے ساتھ ملائیں گے، اور دو اللہ تعالیٰ کے صفاتی ایسے نام ہوں گے کہ جو آپ کے نام کے ساتھ مل جائیں گے۔ اگلی بات جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اس سے جو بات آپ کو لینی ہے، حاصل کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ اس اللہ تعالیٰ کے اسم کا کوئی معنی بھی ہوگا، اللہ تعالیٰ کے اس اسم کا کوئی معنی بھی ہوگا، اور وہ معنی جو ہے وہ آپ اپنے اندر تلاش کریں، اور وہ صفت اگر آپ کے اندر پائی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور اگر نہیں پائی جاتی تو اس کا ادراک حاصل کریں، اور وہ صفت، اچھی جو صفت ہے، وہ اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ علم الاعداد کا بس میں آپ کو اتنا ہی بتا دیتا ہوں کہ اتنی بلند چیز ہے اور اتنی اہم چیز ہے کہ اگر آپ ویسے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں
तो बाज़ औक़ात कुछ ऐसी बातें होंगी जो आपके सामने उजागर नहीं होंगी, लेकिन इल्मुल आदात के लिहाज से कुरान पाक को जब आप देखेंगे तो उसके अंदर और अनवारात और तजल्लियात नज़र आएंगी। और इसकी एक छोटी सी मिसाल मैं देकर बात को आगे बढ़ाऊँगा कि हज़रत पीर मेल निशा रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में एक देरिया आया, उसने कुरान पाक को तर्जमे के साथ पढ़ा और पूरा कुरान पाक पढ़ने के बाद उसने कुरान पाक में नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक एक नक्स तलाश किया, कमज़ोरी तलाश की, और वो उसके अपने अकल के लिहाज से थी, वरना कुरान पाक में कोई नक्स नहीं आ सकता, कोई कमज़ोरी और कजी आ ही नहीं सकती। तो उसने देखा कि पूरे कुरान पाक में उसे वाकया करबला न मिला। आपको बात समझ आ रही है कि वाकया करबला उसको पूरे कुरान पाक में न मिला। अलहम शरीफ से लेकर वन्नास तक उसने पढ़ लिया, लेकिन कहीं भी वाज़ेह तौर पे उस पर उसको वाकया करबला का कोई माना कोई मफहूम नज़र ना आया। तो वो हज़रत पीर मेल इशार रहमतुल्लाह की बारगाह में आता है और कहता है कि आप कहते हैं कि कुरान पाक में हर खुशकी और तरीक़ा इल्म मौजूद है, लेकिन मैंने पूरे कुरान पाक को पढ़ा, इसमें वाकया करबला नहीं लिखा हुआ। तो हज़रत पीर मेर इशार रहमतुल्लाह को अल्लाह ताला की ज़ात ने दोनों इल्म अता किए थे, ज़ाहरी इल्मी था और बातनी इल्म लुदनी भी था। तो आपने फरमाया कि तुम कोई आयत पढ़ो कुरान पाक की, तो मैं साबित करने की कोशिश करूँगा कि उसमें वाकया करबला मौजूद है। तो उसने अपने कलाम का आगाज़ बिस्मिल्लाह शरीफ से किया। जब उसने बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ा तो आपने फरमाया कि यहाँ ही खामोश हो जाओ, और आपने फरमाया कि तुम इमाम हुसैन के अदद निकालो, करबला के अदद निकालो। और ये जो वाक़या था ये सन 61 हिजरी में हुआ था, ईस्वी हिजरी में। तो आपने फरमाया कि इन सारों को जमा करो। जब उसने जमा किया तो उसके आदाद जो थे वो थे 786। तो आपने फरमाया कि बिस्मिल्लाह के अंदर ही वाकया करबला सारा मौजूद है और तुम कहते हो कुरान पाक में मौजूद नहीं। तो ये इल्मुल आदाद है कि इल्मुल आदाद के लिहाज से आपको काफ़ी चीज़ें ऐसी मिलती हैं जो आपके सामने आम तौर पे सामने नहीं आती। तो डॉक्टर साहब ने जो गुफ्तगू की है बहुत ही प्यारी गुफ्तगू की है, मैं बहुत ज़्यादा महजूज हुआ हूँ। और ये ऐसी है जैसे आदमी कहे कि इन्होंने पूरे समंदर को एक कूजे में बंद कर दिया, लेकिन हर आदमी का एक अपना अंदाज होता है समझाने का। तज़किया नफ्स के लिए जो चीज़ दूसरे हवाले से आप एक और एंगल से देखें तो वो ये है कि अगर आदमी तीन चीज़ों पे अमल कर ले तो तज़किया नफ्स हासिल होता है। उसमें से पहली चीज़ जो है वो ज़बान पे कंट्रोल, कि ज़बान का जो इस्तेमाल है वो सही हो। दूसरा कम खाना, और तीसरा गोशा नशीनी। जो डॉक्टर साहब ने बात की है ये समझ ले जैसे चौक होता है, तो उस चौक से मुख्तलिफ़ रास्ते जाते हैं। उन्होंने आपको अपने अंदाज से बताई बात और वो भी बरहक बात है, और अल्लाह ताला उस पर भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और इंसान की इबादत में रियाजत में इस चीज़ का भी बड़ा अमल दखल है कि अकल हलाल सिद्ध के मकाल, कि आपके मुंह में जो नवाला जाए वो हलाल का हो और आपके मुंह से जो बात निकले वो सच हो। और दीन में आगे बढ़ने के लिए पहली जो चीज़ है वो मालूमात या इल्म है। जब तक आपको दीन का इल्म नहीं होगा तो आप तसव्वुफ़ के रास्ते में कदम नहीं रख सकते। दीन का इल्म जानना, उस पर अमल करना, उसकी सही पहचान रखना, ये बुनियादी चीज़ है जिसके बाद इंसान इस सिलसिले में आगे बढ़ता है। और इल्म जो है इस सारे को अगर एक बक्स में बंद कर दें और इसकी हेडिंग दें भाई इल्म क्या है, तो सारा इल्म जो है वो मालूमात की दुनिया है। यानी इल्म क्या है, मालूमात की दुनिया है। लेकिन जब तक आप अमल नहीं करते तो उस वक़्त तक आप उसकी असल हकीकत से दूर रहते हैं। जब इल्म हासिल करने के बाद आप उसको अमल करते हैं, उस पर अमल करते हैं, उसके अहवाल को देखते हैं, उसको अपनी ज़िंदगी पे लागू करने की कोशिश करते हैं, तो सबको उस वक्त उस इल्म का सही अदराक हासिल होता है। और जो तसव्वुफ़ है, रूहानियत है, ये जब उसी इल्म पे अमल करती हुई है, इंसान आमाल में मज़ीद रंग भरता है, कोशिश करता है उन आमाल में खुलूस को शामिल करने की कोशिश करता है, तो फिर ये होता है कि अल्लाह ताला की तरफ से उसको रूहानियत का मकाम जो है वो भी नसीब होना शुरू हो जाता है। और रूहानियत में जो चीज़ है वो ये है कि ये महसूसात की दुनिया है।
रूहानियत में ये होता है कि जब आप नमाज पढ़ते हैं तो आपको एक महसूस होता है कि वाक़ता नमाज में लुत्फ आ रहा है। जब आप कोई रोज़ा रखते हैं, कोई ज़कात अदा करते हैं, तो आपको एक महसूस होती है बात कि वाक़ता इसके असरात आपके ऊपर मुरतब हो रहे हैं। अब आप देखेंगे जो हसासियत होती है इसकी कैफियत क्या है। जैसे आप देखें कि कोई आदमी जब नेक होता है, अल्लाह ताला का बरगुजीदा होता है, तो उसको छोटी सी जो गलती है या ख़ता है वो ऐसे लगती है जैसे कि मिट्टी का एक जो ज़रा है वो जब आँख में चला जाए तो कैसा महसूस होता है। लेकिन वही ज़रा अगर इंसान के जिस्म पे गिर जाए तो इंसान को महसूस ही नहीं होता। ऐसे ही जब अल्लाह ताला का आदमी मुकर्रब बन जाता है तो वो मामूली सी लग्ज़िश अगर उससे हो जाए तो वो ये समझता है कि मैंने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया। लेकिन जब अल्लाह ताला से दूरी होती है इंसान की, जब इंसान फिस्क व फजूर में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा होता है, तो बड़े बड़े गुनाह करने के बाद भी उसे यूँ महसूस होता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया। हज़रत फरीदुद्दीन अतार रहमतुल्लाह ने फरमाया कि दायमन दर फिस्क एसियाँ मां दायम, हम करीने नफ्स व शैतान मां दायम, मगफरत दारद उम्मीद लुत्फ़े तू, जे आँ के खुद फरमूदा अल्लाह तक न तू। आप इतने बड़े बुज़ुर्ग हैं लेकिन उसके बावजूद फरमाते हैं कि अपनी आजिज़ी का इजहार करते हैं। आप फरमाते हैं कि मैंने ज़िंदगी गुनाहों में गुजार दी, दायमन दर फिस्क एसियाँ मां दायम। अगले मिसरे में फरमाते हैं हम करीने नफ्स व शैतान मां दायम, कि मैंने शैतान और नफ्स की अताअत में ज़िंदगी गुजार दी। हालांकि ऐसी बात नहीं थी, अगर ये बात होती तो फिर वली कहाँ से बनते। तो आखिर में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरी रहमत से ना उम्मीद ना हो, तो मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला की ज़ात मेरी बख्शिश फरमा देंगे। तो ये जो ज़िंदगी है इंसान की, ये दोनों चीज़ों के दरमियान में रहती है, खौफ और उम्मीद। इंसान कभी भी अपने आमाल पे तकब्बर न करे, गुरूर न करे, बल्कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल का मुतलाशी रहे। और जो बच्चे यहाँ इल्म हासिल कर रहे हैं, ये समझ लें कि जैसे आदमी एक बाग लगाता है और उस बाग में जो पौधे लगाता है उनका असल मकसद क्या होता है कि उनसे फल हासिल हो, वो समरबार हों, उनसे फल हासिल हो। तो ये बच्चे जब यहाँ से पढ़ के इंशाल्लाह निकलेंगे अल्लाह ताला की मेहरबानी और करम नवाजी से, हजूर सल्लम की तवसल से, तो ये अपने अपने इलाके में इस नूर की शम्मा को, इस इल्म की शम्मा को रोशन करेंगे। और जाहिल और आलिम की मिसाल ऐसे है जैसे रोशनी और अंधेरा। आप अंधेरे में ये नहीं बता सकते कि ये किस रंग का कपड़ा है, अंधेरे में ये नहीं बता सकते कि ये मर्द है या औरत है, अंधेरे में ये नहीं बता सकते कि ये किस अंदाज से आदमी खड़ा है। तो रोशनी में सारी चीज़ों का अशकारा हो जाता है। ऐसे ही इल्म और जाहिल का मिसाल आप ले लें। तो अल्लाह ताला की ज़ात की बारगाह में ये दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात इनके दारे को दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए, और ये सिलसिला अल्लाह ताला की ज़ात इस सिलसिले को ता क़यामत जारी उसारी रखे। और इनका काम है कि आप तक आवाज़ पहुँचा देना, और आपका काम है कि इनकी आवाज़ पर लब्बैक कहना। ये जो आपको माहौल मिल रहा है यहाँ पे, ये सिर्फ ये नहीं कि आप आएँ और इन पे एहसान आप कर रहे हैं, बल्कि ये समझें कि इनका एहसान आप पे है। वजह यह है कि इन्होंने आपको एक माहौल मुहैया किया है, जिस माहौल के ज़रिए से आप अपने गुनाहों का अजाला करते हैं, अपने नफ्स की तज़किया करते हैं। और ये इसमें और रंग भरने की कोशिश करते हैं कि हर माह में किसी न किसी मोतबर शख्सियत को बुलाते हैं, और इनका मकसद ये होता है कि ताकि आपके इल्म में नकद इजाफा हो जाए। जैसे आज आपने गुफ्तगू सुनी, मुझे भी बहुत अच्छी लगी गुफ्तगू आपकी डॉक्टर साहब की, कि जो कुछ इन्होंने पढ़ा, जो कुछ इन्होंने देखा, वो मुशाहदा आपके सामने पेश कर दिया। अगर वही बातें जो आपके इल्म में पहले ही हैं दोबारा बार बार वही बातें की जाएँ तो आप उनसे उकता जाएंगे। और जब इंसान के इल्म में नया इजाफा होता है तो आदमी महजूज होता है, खुश होता है। और ख़ुसूसन बिलखसूस इस तरबियत में जहाँ बड़े मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं, इसी तरीके से तलबा भी मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं। और कुछ ऐसे जहन होते हैं जो बात सुन लें तो वो अपने जहन में उजागर रखते हैं, उस बात को नक्श रखते हैं। यहाँ की जो महफ़िल है, आज की महफ़िल जो है, इसका पूरा मकसद तब हासिल होता है कि आप ये समझें कि आपने यहाँ से जो बातें सुनी हैं, ये स्कूल का जैसे काम होता है और घर जा के करना होता है, ऐसी इस पर अमल करके तो आप इस महफ़िल का मुल डाल देंगे। तो अब हम कुछ देर के लिए ज़िक्र करेंगे
क्योंकि वक्त बिल्कुल थोड़ा सा रहता है, तो अल्लाह ताला की ज़ात हम सब को इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, और अल्लाह ताला की ज़ात सब हाज़रीन पर अपनी मेहरबानी और लुत्फ़ व करम फ़रमाए। हम आखिर में थोड़ी देर के लिए ज़िक्र करेंगे, और आप सब ने एक आवाज़ के साथ ज़िक्र करना है, और अल्लाह के रसूल का नाम बुलंद करना है, मोहब्बत के साथ ज़िक्र करना है। हर ज़िक्र के बाद 3 दफ़ा पूरा कलमा शरीफ का ज़िक्र होगा, ला इलाहा इल्लल्लाह।